आज हम बनाने जा रहे हैं इन चीज़ों से मिला के सर्दियों में सर्दी ना लगे उसके लिए हम सामग्री बनाने जा रहे हैं। अभी हमने जीरा लिया है, ये अखरोट है, ये गोंद है, ये किशमिश है और बादाम है, ये दालचीनी की लकड़ी है, अदरक है, हल्दी है थोड़ी और मखाने हैं। अब हम इनको पहले अदरक को भूनते हैं। देखिए हम अदरक को भून लेते हैं ऐसे। अब ये अदरक हमारी भून रही है। ये हमारी अदरक भुन गई है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। अब हम अदरक को साफ कर लेते हैं। अभी हमने सारी अदरक साफ कर लिया। अब हम इसको काट के डालते हैं छोटी छोटी। छोटी अदरक काट के डाल दिया। अब हम इसको पीस लेंगे मिक्सी में। यहाँ देखिए हमने अदरक पीस ली है। ये अब हम इसको निकालते हैं। अब यहाँ जीरा और ये लकड़ी भी पीस लेंगे थोड़ा पानी डाल के। अभी हम यहाँ घी डालेंगे। अब अभी यहाँ हम गोंद को भून लेंगे। यहाँ देखिए हमारा गोंद बन गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। अभी हम मखाने डालेंगे। यहाँ हम बादाम डाल देंगे।
किशमिश भी डाल देंगे। ये हमने अखरोट भी डाल दिया है। अभी हमने ये हल्दी भी भिगो लिया थोड़ा पानी डाल के। ये हमारी हल्दी भीग चुकी है। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। अब हमारा तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें जीरा डालते हैं। जीरा भून रहे हैं। अब हम घुली हुई हल्दी डालते हैं इसमें। हम अदरक डालते हैं पिसा हुआ और इसको अच्छे से भुनने देते हैं। अच्छे से भुनेगा। ये भी देखिए हमारा ये पक रहा है। जब पक जाएगा तो तेल छोड़ देगा। अभी देखिए हम इसको भी पीस लेते हैं मिक्सी में। यहाँ हमने ये मिक्सी में पीस लिया है थोड़ा मोटा करके। ऐसी बाकी बचा है इसको भी पीस लेते हैं। यहाँ हम गोंद को भी थोड़ा हल्का सा पीस लेते हैं, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। अभी देखिए ये अच्छे से बन रहा है। अभी यहाँ हम गुड़ भी डालते हैं तो 1 पाव के करीब। और अभी ये हमारा पक रहा है, गुड़ भी पक चुका है। ये देखिए हमारा ये पक चुका है और हम ऐसे देख लेंगे थोड़ा चिपका हुआ है, सही हो गया है। अब हम इसमें ये डालेंगे पिसी हुई मेवा जरूर भूनी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम ठंडा होने के लिए दूसरे बर्तन में कर लेंगे इसको। ये भी देखिए ये हमारा बन के तैयार हो गया है। और अब हम इसको रोज़ सुबह किसी बर्तन में भर के रख देंगे
और रोज़ सुबह 1 या 1.5 चम्मच सुबह सुबह दूध के साथ लेंगे। ये यहाँ हम दूध के साथ लेंगे इसको, और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। हड्डी भी मजबूत होती हैं और हमारे घुटनों का दर्द भी, हल्दी से हमारे घुटनों का दर्द सही होता है और यहाँ हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं। सर्दियों में खांसी के लिए भी बहुत अच्छा है ये। और आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।